इंडिया के 5 सबसे बेहतरीन रेलवे रूट्स जिनमें सफर करके आपका दिल खुश हो जाएगा और वो नजारा आप कभी भी भूल नहीं पाओगे। फर्स्ट, जलपाईगुड़ी टू दार्जिलिंग। सेकेंड, मुंबई टू गोवा। थर्ड, पठानकोट टू जोगिंदरनगर। फोर्थ, जैसलमेर टू जोधपुर। एंड फिफ्थ, कालका टू शिमला। ये सारे रेलवे रूट्स के नज़ारे काफी अच्छे हैं और आप ये सफर को काफी एंजॉय कर सकते हैं। इनमें से कौन से रेलवे रूट्स पे आप गए हुए हैं कमेंट करके बताएं और ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक करें।